गुड मॉर्निंग माय डियर फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी। आई होप आप सब बहुत बहुत अच्छे होंगे और होने भी चाहिए। सो फ्रेंड्स, मॉर्निंग का व्यू हमारे यहाँ का कुछ इस तरह से है। कैसा है तो ये देखिए, ये देखो आप, फॉग कितनी प्यारी आ रही है। और प्यारी तो है बट यही मतलब दिन में बारिश लाएगी इतनी सारी। तो हमारे यहाँ तो खूब बारिश हुई है कल भी। तो देखो यहाँ पे ऐसा सा सीन, नेचुरल ब्यूटी। तो हाँ बताओ फ्रेंड्स, आपको कैसा लगा मॉर्निंग का व्यू, कमेंट ज़रूर करना।